हेलो हाय नमस्कार मु विशेश्वर पुणी थे स्वागत करुच्ची आपण मानक मोर आउ एक वीडियो विशेश्वर रे सजा सजा नुआ वर्ष जाइए तो समस्त को मो तरफ वीडियो विशेश्वर तरफ हैप्पी न्यू ईयर 2024 समस्त हर्ष उल्लासर वर्ष हो यह मु भगवान निकट में प्रार्थना करुच्ची। तो जमीती कि मते खबर मिलला कि आराकू वैली रे बहुत ही भल भल स्पॉट अच्छी बुलिया तो नुआ वर्ष रे मु आ मो सांग माने आराकू वैली बुलियार प्लान कलु से आम ट्रेन ने ओडिशा रो विशाखापाटना गलु विशाखापाटना रो आराकू वैली गलु आउ सेठी कौन कौन सब जगह बुलिलु तो मु आपको अपडेट देवी। स्टेशन नु ओल्हेला परे जो जगहटा आम प्रथमे बुलीलु सेटा हला राणाजीलेडा वाटरफॉल जोटा कि आराकू वैली ठू 5 किलोमीटर दूर में अच्छी आपण माने इजिली ये जगह को जाई परिबे। तो मु आ मो सांग माने ये जगह को विजिट करथिलु तो चलंत देखिबा व्लॉग रे। आमे पहुंच गई बर्तमान राणाजीलेडा वाटरफॉल देखि पारे। राणाजीलेडा वाटरफॉल को आछंती महारणा रणा को देखिया को आछंती महारणा आउ ए वाटरफॉल रो प्रवेश पूर्व देखि पारे ए भला कुहुड़ी रो मनोरम दृश्य आहा कि सुंदर सुसुगर्जन करी बही जाउची हमर सेही वाटरफॉल टी आपण आउ एठू आपण सुनी पारथिबे सेही वाटरफॉल रो गर्जन रो शब्द पानी जो पडुची तार शब्द ए पर्यंत सुबा जाउची पाखकु गले आपण पूरा भलो से सुनी पारिबे। वर्तमान आमे जिबा राणाजीलेडा वाटरफॉल देखिबा पाई तो चलंतो माड़ी चलो यही आसना भाई माने आमे प्रथम थर पई सकाळु प्रथम थर पई आमे एठी आछू 4टा राती रो उठी के आमे वर्तमान आसीचू। तो वर्तमान देखि पारुथिबे सूर्य भी आसी नाहंती किंतु आमे तांका आगर आसी के पहुंच जाईचू कळा 6:20 टिकेट काउंटर खोली ना एपर्यंत आमे बिना टिकेट रे ए राणाजीलेडा वाटरफॉल देखा पे आपण माने भी जदी बिना टिकेट रे आसीबा पई चाहूछंती ताहाले भोर भोर आसिया को पड़िबो। एठी केही लोक रहउनांती आपण माने आसी की आ एठी टिकेट रे आसी परिबे। एठी आपण माने देखि पारुथे गोटे छोटिया मंदिर टी अछि कैमरामैन को कहिबे एठी फोकस करिवे बाबा कैमरा रे बसे न आसी खाऊ तो आपण देखिया पे चाहिबी एठी हमर रहउची से बाबांकर गोटे आश्रम आ आपण चेष्टा करिवे गाइड सब बेले लोकल लोक को देबा पई जे कि आपण को रास्ता बतेया सहित ए लोकल देखि पारुथे से ऊपर मनोरम व्यू कि आमे छाड़ा जे पई बहुत आशा रखिबे कि जाई पारुनी बोले मन दुख सहस्र वर्ष पूर्व गोटे बुली जाइछा प्राचीरी आपण देखिया पई चाहिबी। साउंड को बाबू बर्तमान आपण देखि पारुथिबे सोना बाबू झरना पानी रो नै रात बसथांती 3 हबो तो दांत खसी मत लगेते लागि ई कथा एउडा क लज्जा बहुत जोर से दांत गंधौ दिला बोली स्टॉपलेन करी और वो काफी होई झरना पानी रे तांतु खसी सत्ता
टुल्लू खड़गा 1 पीस 40 रुपीस कौन सा क्या बोले टुल्लू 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 को भाई रहा है 40 रुपीस देती है मेरा भाई कितना 20 रुपया मेरा भाई कौन ने पाना नहीं खाइबो ने तो नले 3 पीस कर दे 3 पीस कितना है एरा के भलो भलो छी गोल्डा जानछु तो टुल्लू एटा केते 3 पीस हां कोई पानी में 10 टन नहीं हां रुपीस कोटे को पाती को एक पीस पाती अबे वो एक पीस पाती हे प्रभु बड़ा वाला इतना बड़ा ये पादी नालू तेलुगु इतने 3 है कौन सा हमने पे नहीं जाओ 3 है इतना छोटा है इतना ही है ये 30 रुपये आ रहा है बीस ले लो 20 टुल्लू अच्छा टुल्लू टुल्लू या ना सिल्लू टुल्लू टुल्लू खाउचंदी सिल्लू भाई ए सिल्लू भाई खाउसंदी टुल्लू सिल्लू खाउसंदी टुल्लू पाती माने 10 दीपादी कोड़िए तीनपादी रे भाई हला 20 मुखाई हला 30 खाऊ हम ହେଲା ଏତିକି କର କରୁନି ମିଛ କାଟ ନଉଛି ନେଲୁ ଭାଇ ମୋତେ ସେଲିବ୍ରିଟି ଭଳିଆ ଲାଗିଲା ଯାଉଛି ଖାଇ ଇଏ ଗୋଟେ ମୋ ପଛ ପଛେ କ୍ୟାମେରା ଭଳିଆ ନେଲୁ ଭାଇ जे रघुटा न आसिकी कौन भूल कला टिके को ରଘୁ ଆସିଲେ ବେକାର ଏ ଆଖୁରେ ବେକାର ଲାଗୁଛି ରଘୁ ଗୋଟେ ଟୁଲୁ ରଘୁ ଆସିଲାନି ଭଲ କଲା ଏ ଆଖୁ ଯେ ଖାଇଥିଲେ ସେ କହିଥାନ୍ତା ମୁଁ ମରିଯିବି ପଛେ ଏ ଆଖୁ ଖାଇବିନି ଭଲ ହେଇଛି ରଘୁ ତୁ ଆସିନୁ ଭଲ କରୁଛୁ ଆସିବୁନି ସେଟା କାମୁଡ଼ି ପାରିନଥାନ୍ତା ରଘୁ ଜୀବର ଏତିକି ହାଡ଼ ନାହିଁ ସେ ଟୁଲୁକୁ କାମୁଡ଼ିକି ଟୁଲୁ କରିଦେବ ये थिला राणाजीलेडा वाटर किछि दृश्य ଜିଲ୍ଲାଟା तो आपण माने देखुते ଦେଲୁ ମୋର ଦିଲଟା तो देखंतु एई बाबू हसन चणा आउ कि होउसंती देखो राणाजीलेडा तो आपण माने देखुथिले राणाजीलेडा जदि आपण मानक आसीबार अछि तो आपण माने आंध्र प्रदेश रे थिबा आराकू वैली को आसी सेठू 5 किलोमीटर दूर रे से राणाजीलेडा आपण माने आसी पारिबे तो एठी गाइड माने भी अछंती आपण माने को नै के आसीबे एई जगह को राणाजीलेडा आउ जदि केही भी आसुछंती तो निजर मतामत जणैबे आपण माने को केमिति लागिला जगाटा